प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाला आयुष क्वाथ बनाएंगे। ये बहुत तरीके के फ्लू, खांसी, जुकाम, बुखार में फायदेमंद होता है, इम्यूनिटी बढ़ा। 2 कप पानी उबाल लेंगे। 2 काली मिर्च, 1 हरी इलायची, 1 छोटा दालचीनी का टुकड़ा और अदरक का टुकड़ा कूट लेंगे। 2 कप उबलते हुए पानी में डाल के आधा रह जाने तक पका लेंगे और गैस बंद कर देंगे। 2 मिनट बाद तुलसी के 5 पत्ते इसमें डाल देंगे और ढककर 5 मिनट के लिए रख देंगे। रूम टेम्परेचर तक ठंडा रह जाने तक रख देंगे और फिर उसके बाद छान लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग शहद, चीनी मिला लेंगे।